भाई यार इसके खराटों से तो मैं परेशान, कोई जुगाड़ तो करना ही पड़ेगा। रुक तू भाई, इसके खराटों से परेशान होगा भाई। मैंने मंगाया बीवियर्ड का स्नोरी रिलीफ जो 11+हर्ट्ज का बना हुआ भाई। अब देख, अभी तो इसके खराटे बंद करके रहूंगा मैं। रुक जा, अब देख तू भयंकर। हो गया भाई खराटे बंद, पूरी असरदार है भाई।